हेलो दोस्तों। हम आपको बताने जा रहे हैं कि एयर फाइबर का कनेक्टर कैसे बनाते हैं। हमने आपको जियो फाइबर का कनेक्टर कैसे बनाते हैं ये तो बता दिया। अब एयर फाइबर का RJ45 कनेक्टर कैसे बनाते हैं, चलिए तो हम शुरू करते हैं वीडियो। ये होता है हमारा एयर फाइबर का कनेक्टर वायर। RJ45 कनेक्टर बनता है इससे। ये ईथरनेट केबल होती है। सबसे पहले इसकी ज़रूरत होती है, ये होती है डीलिंग की कटर है ये। चलो तो शुरू करते हैं। पहले इसके होल को हटाते हैं। ये हमने होल हटा दिया। इसमें एक रेसा का वायर आता है, इसको भी काटते हैं। इसमें 8 वायर आते हैं, इनको अलग अलग करते हैं 8 वायरों को। अब हमको इनको सेट करना है वायरों को। तो हमने वायर कर दिए हैं। पहले आएगा ग्रीन वाइट, फिर आएगा आपका ग्रीन, फिर आएगा आपका ऑरेंज वाइट, फिर आएगा आपका ब्लू, फिर आएगा आपका ब्लू वाइट, फिर आएगा आपका ऑरेंज, फिर आएगा ब्राउन वाइट, फिर आएगा आपका ब्राउन। ये 8 कलर इसके हो चुके हैं। आपको ये सीधे बिल्कुल कर देने हैं। आप इनको मिला के दोबारा रीचेक कर सकते हैं। इनको ही बड़े ध्यान से बनाना पड़ता है आपको, क्योंकि एक बार आपने इसमें गलत बना दिया तो आपको ये दोबारा बनाना पड़ेगा कनेक्टर। अब इनको हम काट देते हैं। ये RJ45 कनेक्टर है। इसमें हम इस तरीके से लगाते हैं। ये हमने लगा दिया। ये कटर आती है। अब हम इसको कटर में लगाएंगे। अब हम इसको दबाएंगे, ये टिक करेगा, तब आपका बन चुका है। अब हम लगा निकाल के देखते हैं इसको। ये हमारा बन चुका है, कनेक्टर पूरा हुआ।
दांते भी बढ़िया तरीके से बिछे हैं ये मेन बिछने चाहिए आपके। ये हमारा बढ़िया हुआ है, चलो कोई दिक्कत नहीं। अब हम इसको लगा के चेक करते हैं।